हेलो एवरीवन, आई एम आकाश गौर। वेलकम बैक टू आपका अपना इंडियन मेडिकल लेक्चर। वेंटिलेटर के ऊपर पूरी डिटेल से वीडियो हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में समझाऊंगा मैं आपको। वेंटिलेटर क्या होता है, कितने टाइप से होते हैं, क्या इनके मोड होते हैं, ए टू जेड डिटेल आपको एक्सप्लेन करूंगा। देखिएगा वेंटिलेटर क्या होता है। When patient does not able to take breath and does not maintain oxygen, in that condition use a special type of machine to giving the breath and maintain oxygen, that is called ventilator मशीन। बोलना क्या है, होती क्या है वेंटिलेटर मशीन कि जब मरीज खुद से श्वसन नहीं कर पाता है, नहीं कर पाए और ऑक्सीजन की मात्रा शरीर में नियंत्रित ना रख पाए, तब उस अवस्था में मशीन की सहायता से मरीज को ऑक्सीजन तथा श्वसन करवाया जाता है। इसे ही हम वेंटिलेशन कहते हैं। मतलब बॉडी में वेंटिलेशन क्या है, वेंटिलेशन करना। मैंने बोलता घर में वेंटिलेशन नहीं है, गेट खोल दो तो थोड़ी सांस आएगी। मतलब किसी पेशेंट को खुद से रेस्पिरेशन ना कर पाए, खुद से सांस ना ले पाए, वो जिंदा है, उसका हार्ट पंप कर रहा है बट सांस लेने में समस्या है, तो वेंटिलेशन की जरूरत पड़ती है। वेंटिलेटर मशीन कहलाती है। कुछ इस टाइप से होती है। इसके पूरे पार्ट्स को डिस्कस करेंगे आगे, सारी चीजें कैसे काम करती है, सारी चीजें ए टू जेड, इसके टाइप्स को भी मैं आपको बताऊंगा। मैं आगे बढ़ता हूं यहां से। यूजेस क्या है भैया, कहाँ कहाँ इस्तेमाल, सर्जरी, ऑपरेशन या कोई सर्जरी के बाद आईसीयू में पेशेंट को रखते हैं, वहां पे अगर पेशेंट को वेंटिलेशन की नीड है तो वेंटिलेशन भी दिया जाता है। कोई मेजर सर्जरी बहुत बड़ी हो गई है, एक्सीडेंटल केसेस आया, बहुत ज्यादा डैमेज हुआ है, तो उसको वेंटिलेशन की जरूरत लगती है। रेस्पिरेटरी फेलियर हो गया हो, सीओपीडी क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज हो गई हो, अनकॉन्शियस बेहोश हो जाना या फिर कोमा में चले जाने पर, पेशेंट कभी कोमा में भी चला जाता है तो खुद से रेस्पिरेशन नहीं कर पाता तो उसको वेंटिलेशन की जरूरत पड़ती है। ड्रग पॉइजनिंग, कभी कभी याद रखना ऐसे मेडिसिन को बहुत सोच समझ के इस्तेमाल करना चाहिए पेशेंट के अंदर। ड्रग अगर ओवरडोज या फिर अगर उनका साइड इफेक्ट हो गया, कोई ऐसे डोजेस मतलब ज्यादा कम दिए जाए तो पेशेंट कभी ड्रग पॉइजनिंग भी हो सकता है। कार्डियक अरेस्ट, कार्डियक अरेस्ट में भी होने पर, हृदय का दौरा आने पर, न्यूरोमस्कुलर डिसीज में भी पेशेंट को नीड होती है आपके। हेड इंजरी, अगर कोई मस्तिष्क में कोई भारी चोट लग गई है तब भी वेंटिलेशन की जरूरत है। ब्रेन हेमरेज कभी हो गया, उसमें भी वेंटिलेशन की जरूरत पेशेंट को लगती है। ऑर्गन फेलियर हो गए हो, अंग फेल हो गए हो, तब भी वेंटिलेशन की जरूरत लग सकती है। टाइप्स ऑफ वेंटिलेटर, देखिएगा दो प्रकार के वेंटिलेटर के टाइप होते हैं। आज समझ लो क्लियर, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर। एक होता है नेगेटिव प्रेशर वेंटिलेटर और दूसरा आगे बताऊंगा मैं पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर। एक है नेगेटिव प्रेशर वेंटिलेटर जो कि पुराने जमाने में इस्तेमाल होते थे। मैं इसको सारे टाइप एक एक करके बताऊंगा। नेगेटिव प्रेशर वेंटिलेटर में आयरन लंग वेंटिलेटर आता था, पहले पोलियो सर्वाइवल वेंटिलेटर भी कहते। क्या होता है बताता हूं आगे। चेस्ट क्यूरियस वेंटिलेटर, इसके अलावा न्यूमोवॉर्प वेंटिलेटर, न्यूमोवॉर्प वेंटिलेटर भी होता है, लंग आयरन। इन तीनों के टाइप मैं आपको समझाने वाला हूं। ये सारे हैं नेगेटिव प्रेशर वेंटिलेटर। अब आते हैं पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर जो कि आजकल यूज किए जाते हैं, जैसे कि सीपेप, कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। अगर आपने कोविड में सुना होगा सीपेप, बाईपेप की रिक्वायरमेंट लग रही है, सीपेप की रिक्वायरमेंट लग रही है, तो सीपेप का फुल फॉर्म होता है कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। बाईपेप का फुल फॉर्म होता है बाई लेवल पॉजिटिव एयरवे। बाई लेवल मतलब दो तरह से देगा, मैं आपको आगे एक्सप्लेन करूंगा इसके बारे में। एक होता है प्रेशर साइकल्ड, एक होता है टाइम साइकल्ड, है ना। प्रेशर साइकल, टाइम साइकल्ड, बाईपेप, सीपेप, ये क्या होते हैं इनके बारे में भी समझते हैं। सबसे पहले हम लोग नेगेटिव प्रेशर वेंटिलेटर जो पुराने जमाने में चलते थे उनके बारे में समझा दूं, फिर मैं अभी के वेंटिलेशन उसका मैकेनिज्म भी बताऊंगा, कैसे यूज करना है, मोड कैसे सेट करना है बता दूंगा। दिस इज ओल्डर डिजाइन, मतलब जो आयरन लंग वेंटिलेटर है इस तरह से होते हैं। पुरानी डिजाइन है, पहले के जमाने में चलते थे ये वेंटिलेटर। दिस इज ओल्डर डिजाइन दैट इज मेनली यूज ड्यूरिंग द पोलियो सर्वाइवल। जब पोलियो को इन्फेक्शन जब पहले फैला था बहुत पुराने जमाने में, तब पोलियो सर्वाइवल में यह पुराने जमाने का डिजाइन किया हुआ वेंटिलेटर है। इसका इस्तेमाल पोलियो के समय पोलियो सर्वाइवल के लिए किया जाता था। अब पेशेंट बॉडी प्लेस इन सिलेंड्रिकल चैम्बर एंड प्रोवाइड नेगेटिव प्रेशर टू मेंटेन ब्रीथिंग। अब क्या बोल रहा है कि इसमें मरीज को एक सिलेंडर आकार का चेंबर रख दिया जाता है और ब्रीथिंग नियंत्रण के लिए किया, मतलब पेशेंट को क्या करा,
एक सिलेंड्रिकल आयरन का चेंबर है, लोहे का एक चेंबर है जिसके अंदर नेगेटिव प्रेशर होता है। इसके अंदर पेशेंट को रखा जाता है और उसकी बॉडी में प्रेशर को चेंज किया जाता है ताकि वो रेस्पिरेशन कर सके। क्लियर है? नेक्स्ट टाइप मैंने बताया था चेस्ट क्यूरियस। चेस्ट क्यूरियस वेंटिलेटर क्या होता है? दिस डिवाइस प्लेस ऑन चेस्ट एंड एब्डोमेन ऑफ पेशेंट। लगाते कहाँ पे है? इस डिवाइस को मरीज के पेट तथा छाती के ऊपर कुछ इस तरह का होता है। ये यहाँ पे पेशेंट को ऐसे लेटा दिया जाता है और पेशेंट की चेस्ट और एब्डोमिनल को कवर करते हुए ये वेंटिलेटर लगाया जाता है। ये भी एक वेंटिलेटर है, ये नेगेटिव प्रेशर वेंटिलेटर के अंदर आता है। इट इज प्रोवाइडिंग नेगेटिव प्रेशर ऑन चेस्ट एंड एब्डोमिन। अब इसकी सहायता से मरीज के पेट की छाती पर नकारात्मक या नेगेटिव प्रेशर डालेंगे जिससे पेशेंट ब्रीथिंग कर पाएगा। तो दो टाइप समझे आपने। आयरन लंग वेंटिलेटर पुराने समय में इस्तेमाल होता था, चेस्ट क्यूरियस वेंटिलेटर ये सारे नेगेटिव प्रेशर में है। अब आते हैं पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर। मतलब पॉजिटिव प्रेशर में क्या है जो अभी यूज करते? सबसे पहला है सीपेप, कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। सीपेप क्या होता है? दिस डिवाइस प्रोवाइड कांस्टेंट लेवल ऑफ एयर प्रेशर बाय ब्रीथिंग साइकिल एंड कीप ओपन एयरवे। यह एक निश्चित मात्रा में नियमित हवा को श्वसन चक्र के द्वारा प्रदान करता है जिससे हवा का रास्ता खुला रहे। कभी कभी पेशेंट में जो एयरवे है वो ब्लॉक हो जाता है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स के कारण बंद हो जाता है, तो वो वेंटिलेशन नहीं कर पाता, उसकी जो साइकिल है रेस्पिरेटरी साइकिल है वो नहीं चल पाती है। उस कंडीशन में सीपेप इस्तेमाल होता है और ये मुंह पे नहीं लगता, ये मुंह पे कवर नहीं रहता। देखिएगा सीपेप को इस तरह से होता है, ये नोज के ऊपर लगता है, नोज को इस तरह से कवर रखता है जो पॉजिटिव प्रेशर देके काम करता है। इस तरह की मशीन होती है यहाँ पे, इसमें सेट कर दिया जाता है एक निश्चित जो है एयर प्रेशर को कितना प्रेशर देना है, वो प्रेशर सेट करने के बाद ये कंटिन्यूसली पॉजिटिव प्रेशर से साइकिल ब्रीथिंग साइकिल को नियंत्रित रखेगा पेशेंट की जब तक उसे नीड हो। क्लियर है? एक आता है आपका बाईपेप, यानी कि बाई लेवल पॉजिटिव। बाई लेवल से ही मतलब समझिए दो काम करेगा, समझिएगा इसमें, समझिएगा आप यहां पे देखिएगा। दिस डिवाइस डिलीवर डिफरेंट लेवल ऑफ एयर प्रेशर, यानी कि यह मशीन अलग अलग प्रकार से हवा का दबाव बनाती है पेशेंट में। इट प्रोवाइड, मतलब समझिएगा यहां पे आपका क्या होगा, एक होता है इनहेलेशन, इनहेल प्रेशर, एक्सेल प्रेशर, यानी कि ये हम सांस छोड़ेंगे तो सांस खींचेगी भी सही और देगी भी सही। रेस्पिरेशन करेंगे, पहले सांस छोड़ा फिर लिया, इनहेल किया फिर एक्सेल किया, इनहेल किया फिर एक्सेल किया, यही ब्रीथिंग साइकिल होती है। बट ये ब्रीथिंग साइकिल ऑटोमेटिक हम नहीं कर पाते हैं, वेंटिलेशन की जरूरत पड़ती है कभी, तो बाईपेप का इस्तेमाल पूरा नोज और माउथ को कवर करके अच्छा टाइट ये बांधा जाता है माउथ के ऊपर। इट प्रोवाइड इनहेलेशन एंड एक्सलेशन और मेंटेन ब्रीथिंग। अब ये इनहेलेशन तथा एक्सलेशन दोनों काम करवाता है। यहाँ पे आपका सेटिंग होती है, यहाँ पे सेट करके आप सेट कर सकते हो कितना इनहेल कितना एक्सेल करवाना है पेशेंट को। इस तरह से आपका स्लिप मास्क होता है, यहाँ पे मुंह पे लगा दिया जाता है। क्लियर है? इस तरह की आपकी मशीन होती है, इसको हम लोग समझेंगे डिटेल से। अब पहले तो आपने पॉजिटिव प्रेशर में दो चीज समझी, एक होता है सीपेप, एक होता है बाईपेप। अब इसको बड़ी मशीन से आपको कनेक्टेड करना है, वो आपको मैकेनिज्म में आपको समझा देता हूं। और देखिए इसमें ट्यूब होती है, वेंटिलेशन में जब मरीज जाएगा तो उसको मुंह में तो कुछ कनेक्ट करना पड़ेगा, हम उसको वेंटिलेशन करवाएंगे कैसे, वेंटिलेटर मशीन पे चढ़ाएंगे कैसे? तो 3 प्रकार की नलियां मरीज में लगाई जाती है, उसके बाद वेंटिलेशन करवाए। 3 प्रकार के वेंटिलेटर करवाए जाते हैं, जैसे कि ओरोफेरेंजियल एंडोट्रेकियल इनहेलेशन। ओरोफेरेंजियल एंडोट्रेकियल इनहेलेशन क्या होता है? ओरो का मतलब होता है ओरल, माउथ के द्वारा इनहेलेशन। कभी कभी पेशेंट एक्सीडेंट हो गया या वॉटएवर एनी रीजन की वजह से नाक के द्वारा हम वेंटिलेशन नहीं लगा पा रहे तो मुंह में लगाएंगे, इसे कहते हैं। इस तरह से आपने देखे होंगे, कोई वीडियोस भी यूट्यूब पर अवेलेबल है इसके, कि इस तरह से आपको ओरोफेरेंजियल ट्यूब को ऐड किया जाता है, यहां से माउथ को ऐड करके ओरोफेरेंजियल ट्यूब को ऐड कर मुंह के द्वारा वेंटिलेशन में लंग में आपके ऐड कर दिया जाता है, जिसे ओरोफेरेंजियल ट्यूब कहते हैं। दूसरा प्रकार आता, पहला हो गया ओरोफेरेंजियल,
दूसरा आ गया आपका नेजोफेरेंजियल। नेजोफेरेंजियल एंडो, थोड़ा सा टाइपिंग में मिस्टेक हुआ है गाइस, देखिएगा। नोजोफेरेंजियल एंडोट्रेकियल ट्यूब, यानी कि लगेगी तो ट्रेकिया में। देखिए जो ओरोफेरेंजियल है वो भी एंडोट्रेकियल है, ट्रेकिया में लगी थी पर मुंह से डाली थी। अब दूसरा तरीका होता है नाक से, यानी कि मुंह में कोई प्रॉब्लम है तो पेशेंट को नाक से अंदर ट्यूब डाल दी जाती है नेजोफेरेंजियल, और डायरेक्टली आपकी वेंटिलेशन मशीन से कनेक्टेड। इसका फंक्शन बताऊंगा, मैकेनिज्म भी मैं आपको बताऊंगा आगे, ठीक है। तो ओरोफेरेंजियल और नेजोफेरेंजियल। अच्छा, अब नाक और मुंह कब तक लगा के रखेगा पेशेंट को? न्यूट्रिशन हम कैसे देंगे, फिर पेशेंट को खिलाएंगे कैसे, वो देना पॉसिबल नहीं है। मतलब कभी पेशेंट लंबे समय तक वेंटिलेशन पे रहेगा तो उसको यूज किया जाता है ट्रैकेस्टोमी ट्यूब। ट्रैकेस्टोमी ट्यूब क्या होती है? इफ पेशेंट नीड वेंटिलेटर, ये इफ है गाइस, थोड़ा सा ठीक कीजिएगा इसको। इफ पेशेंट नीड वेंटिलेटर लॉन्ग टाइम देन यूज दिस ट्यूब। आप क्या करेंगे, अगर पेशेंट को लंबे समय तक वेंटिलेशन देना है और खाना भी खिलाना है, न्यूट्रिशन भी देना है, वेंटिलेशन पे भी रखना है, तो हम उसको ट्रैकेस्टोमी ट्यूब का इस्तेमाल करेंगे। जूम करता हूं। अब आपके जो गला है यहाँ पे क्या करते हैं, पेशेंट को एक इंसिजन के थ्रू, छोटा सा इंसिजन लगाया जाता है, 1 इंच से भी कम लगता है। इंसिजन लगा के उसको डायरेक्ट एक नली जोड़ दी जाती है आपकी फेफड़ों के अंदर, और यहाँ पे हम लोग कनेक्ट कर देंगे वेंटिलेटर मशीन को गले में। तो मुंह फ्री हो गया। अब उसको पेशेंट को हम न्यूट्रिशन भी ओरल माउथ के द्वारा दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो वेंटिलेशन के लिए ट्रैकेस्टोमी ट्यूब लगाकर गले में इंसिजन कर यहाँ पे ट्यूब लगा दी जाती है। क्लियर? जब मरीज लंबे समय तक रहता है तब इस्तेमाल करते हैं। अब देखो तीनों चीज समझ में आई। एंडोट्रेकियल, सबसे पहले अपना ओरोफेरेंजियल एंडोट्रेकियल ट्यूब, नेजोफेरेंजियल एंडोट्रेकियल ट्यूब। अब आती है ट्रैकेस्टोमिया ट्यूब। ये 3 प्रकार की ट्यूब होती है जिनसे हम वेंटिलेशन को कनेक्ट करते हैं। आगे बढ़ते हैं वेंटिलेशन के ऊपर। सिंपल मैकेनिज्म आप एक बार समझ लो, इसमें क्या होता है मैकेनिज्म ऑफ एक्शन इसकी। इस तरह से आपकी मशीन होती है जिसमें हम लोग मोड को सेट, मोड आपको आगे बताऊंगा मैं किस तरह के मोड होते हैं। इस मशीन में हमने पहले मोड को सेट करा, क्लिक करा, मोड को सेट कर दिया। यहां से आपकी 2 नलियां निकलती है, 1 और 2 नली आपकी निकली हुई रहती है। ये 2 ये मैंने आपको नंबर लिखे 1 2 3 से समझना आप, ठीक है। 1 और 2 नलियां निकलती है। सबसे पहले एक नली से पेशेंट को एक्सलेशन करवाया जाएगा, मतलब पेशेंट को एक्सेल करवाया जाएगा, श्वास दी जाएगी, फिर खींचा जाएगा, फिर दिया जाएगा। तो पेशेंट क्या करेगा, सांस लिया और पेशेंट ने छोड़ा। तो इनहेल करवाने के लिए फर्स्ट ट्यूब जब है वो पंप करेगी। यहां आगे चल के नंबर 2, यहाँ पे ये वेंटी सर्किट होता है। वेंटी सर्किट यहाँ पे 2 तरह की ट्यूब होती है, ठीक है। सबसे पहले ये ट्यूब है, यहां से 2 ट्यूब कनेक्ट होके आई आपकी, ये 2 ट्यूब है, 1 और 2 ट्यूब। 1 ट्यूब जब आगे बढ़ेगी तो दोनों आपस में जुड़ गई है। यहाँ पे एक फिल्टर होता है नलियों में, हर एक वेंटिलेशन की नलियों में फिल्टर होता है जिसे HME फिल्टर कहते हैं। ये HME फिल्टर क्या करता है, जो आपकी जो अब जो हवा दी है वो एकदम ड्राई है ना, तो उसको पे थोड़ा सा मॉइस्चर देके फिर पेशेंट को अंदर जाएगी वो, ठीक है। तो ये फिल्टर से पास होगी, फिर चौथे नंबर से वो इस नली में प्रवेश करेगी। इसको बोलते हैं कैथेटर माउथ। माउथ कैथेटर होता है। माउथ कैथेटर के थ्रू ये डायरेक्टली कनेक्टेड हो जाएगी अपने माउथ के अंदर। अब माउथ से डायरेक्टली आपकी कनेक्टेड है माउथ में। अब या तो ये यहाँ पे सिस्टम हमने पहले किया था, या तो माउथ में लगेगा, या नाक में लगेगा, या ट्रैकेस्टोमी ट्यूब में लगेगा। तीनों कैथेटर में से कोई सा भी एक कैथेटर आप इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे कैथेटर, माउथ कैथेटर का इस्तेमाल किया गया है, यहाँ पे कनेक्टेड है। अब क्या हुआ समझिएगा। सबसे पहले मोड को सेट करा, हवा आई, वेंटिलेशन गया। HME फिल्टर क्या होता है आगे बताता हूं। फिल्टर से फिल्टर करा, मरीज में गया। अब मरीज ने क्या करा, पहले सांस ली, कैसे ली। अब पेशेंट क्या करेगा, सांस को छोड़ेगा। तो जब वो वापस रिटर्न आएगी तो वो रिटर्न आके HME फिल्टर से वापस निकलकर इसमें नहीं जाएगी, ये जाएगी ऊपर वाली वेंटी सर्किट में। वेंटी सर्किट में जाके यहां से आगे बढ़ेगी तो कहा जाएगी 6 नंबर के पास, जिसे हेपा फिल्टर कहते हैं। अब देखो वेंटिलेटर मशीन में फिर से हवा जा भी रही है। अब मान लीजिए कोई पेशेंट आया,
कोई टीबी का मरीज है, कोई एचआईवी का पेशेंट है, या किसी भी वॉटएवर कोई भी इन्फेक्शन पेशेंट के अंदर हो सकता है, पोलियो का इन्फेक्शन, मतलब किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन है, तो उसके रेस्पिरेशन के थ्रू वेंटिलेशन में चला जाएगा? नहीं, उसको फिल्टर करेगा आपका हेपा फिल्टर, फिल्टर करेगा हवा को, फिर वापस जाएगी, फिर मरीज के अंदर नई हवा वापस रिटर्न आएगी। 2 नंबर 3 नंबर एचएमए फिल्टर फिल्टर करेगा, कैथेटर होगा, माउथ कैथेटर के थ्रू वो पॉडी के पेशेंट में जाएगी, या नेजोफेरिंग या ओरोफेरिंग या टेकेस्टोमी कहीं भी आप ऐड कर सकते हो। क्लियर है? तो ये साइकिल चलती है, ये एक मैकेनिज्म होती है वेंटी सर्किट एंड कनेक्शन। इस तरह की ट्यूब होती है जो आपको कनेक्ट, अब देखो कनेक्शन में कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको। डायरेक्टली वेंटिलेटर मशीन है, 2 नलियां निकलेगी, 2 नलियां आगे कनेक्टेड होगी, 2 नलियां आपस में एक हो जाएगी, एक नली डायरेक्टली पेशेंट को कनेक्ट। पेशेंट को कैसे कनेक्ट करेंगे? या तो टेकेस्टोमी या नोजल या ओरल, तीनों जगह में से कहीं भी पेशेंट की कंफर्टेबल या उसकी नीड के अकॉर्डिंग उसको लगा दिया जाएगा। क्लियर है? अब देखो 2 फिल्टर यहाँ पे हेपा फिल्टर क्या होता है समझिएगा। 2 तरह के फिल्टर है। एचएमए फिल्टर को बोलते हैं हीट एंड मॉइस्चर एक्सचेंजर। यहां से जब आई आपकी जो वेंटिलेशन, तो यहाँ पे हीट थोड़ी सी मतलब गर्म आ सकती है, वो उसको हीट को एक्सचेंज करके हल्का सा कूल करके वो मॉइस्चर दे देगा, जिससे पेशेंट को इजी रहेगा इनहेल करने में। अब वो वापस से आएगा तो हेपा फिल्टर हाई एफिशिएंसी पर्टिकुलर एयर, हाई एफिशिएंसी पर्टिकुलर एयर यहाँ पे फुल फॉर्म है इसका, ये होता है। इससे जो फिल्टर होगी फिर पेशेंट के वापस अंदर जाएगी, रिटर्न फिर आएगी। तो ये इन्फेक्शन को भी फिल्टर करता है, और हमेशा ये नीड के अकॉर्डिंग ये नलियां हमें चेंज करते रहने चाहिए। क्लियर? आगे बढ़ता हूं मैं। ये वेंटिलेशन मशीन होती है। अब इसमें मोड को समझा देता हूं मैं। एक इसके ऊपर हॉस्पिटल में प्रॉपरली आपको जाकर एक प्रॉपर वीडियो सेट करके मैं प्रैक्टिकल वीडियो भी बताऊंगा, बट 2 फिल्टर में आपको 2 मोड आपको इसमें एक्सप्लेन कर देता हूं। मोड ऑफ वेंटिलेटर 2 मोड होते हैं। एक होता है सीएमवी मोड, कंट्रोल मीडिएटरी वेंटिलेटर। कंट्रोल मीडिएटरी वेंटिलेटर मोड क्या होता है? इन दिस मोड ऑटोमेटिकली मेंटेन ऑल प्रोसेस बाय मशीन, मतलब लगा दो और सीएमवी पर सेट कर दो, क्लिक कर दो, फिर मरीज के अकॉर्डिंग पेशेंट को वो सेट करके चलती रहेगी। ठीक है? इस मोड में सभी प्रकार की मशीन के द्वारा नियंत्रित, मतलब ऑल प्रोसेस पेशेंट की मशीन की ही जो वेंटिलेशन मशीन है वही मैनेज करेगी। इट इज यूज व्हेन पेशेंट कैन नॉट ब्रीथ एंड कोमा। अब इसका इस फिल्टर का इस्तेमाल, सॉरी इस वाले मोड का इस्तेमाल कब करेंगे? जब मरीज कोमा में हो या अनकॉन्शियस हो या बेहोश हो, तब हम सीएमवी का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट आता है मोड हमारा एसीवी, असिस्ट कंट्रोल वेंटिलेशन। असिस्ट मतलब अपन को सेट करना है। इन दिस मोड मशीन प्रोवाइड ब्रीथिंग रेट अकॉर्डिंग टू पेशेंट अफोर्ड। अब देखो क्या होता है, पहले जो है फिक्स कर दिया। सीएमवी मोड मतलब कंट्रोल मीडिएटरी मोड में ऐसा है कि मरीज खुद से भी सांस लेगा तो मशीन को कोई मतलब नहीं है, वो उसका रिस्पॉन्स नहीं करेगी, उसको लेने ही नहीं देगी। मशीन खुद सांस देगी, फिक्स, जितनी सांस दी उतनी ली, फिर दी फिर ली, मतलब वो खुद से अफोर्ड नहीं लगाएगी। ये पेशेंट के कोमा या अनकॉन्शियस में होता है, क्योंकि पेशेंट उस कंडीशन में कर ही नहीं पाता, अफोर्ड नहीं लगा पाता। पर जो हमारा एसीवी असिस्ट कंट्रोल मोड है, इस मोड में मशीन मरीज के हिसाब से ब्रीथिंग देती है, अर्थात जब मरीज खुद से सांस लेता है तब यह मशीन उस हिसाब से सेट हो जाती है। एसीवी असिस्ट कंट्रोल मोड में है, असिस्ट करेगी पेशेंट को, मतलब वेंटिलेशन देगी, और मरीज खुद से जब सांस लेगा कि भैया कोई पेशेंट ठीक हो रहा है, खुद से सांस ले रहा है, कोशिश कर रहा है, तो ये मशीन फिर इसका प्रेशर कम कर देगी, उसका वो फिर जो मरीज जितनी जरूरत होगी पेशेंट को उतना देगी, उतना लेगी। ये 2 मोड इंपॉर्टेंट है, बाकी इसका प्रैक्टिकल पार्ट है, वीडियो में इसमें एक्सप्लेन करना पॉसिबल नहीं है। मैं हॉस्पिटल में जाके इसका मोड के बारे में पूरा एक्सप्लेन आपको करूंगा। जब तक आप इंडियन मेडिकल लेक्चर हमारी ऐप है इसको डाउनलोड करो, पूरा मेडिकल के बारे में हिंदी इंग्लिश भाषा में सिखाते हैं। एक कोर्सेज भी हम देते हैं मेडिकल बुक किताब का जो है, इसमें मेडिसिन, डिसीज, ट्रीटमेंट, हॉस्पिटल नॉलेज, जितने भी प्रैक्टिशनर है, हॉस्पिटल स्टाफ है, ये कोर्स ले सकते हैं। सारी चीजें सिखाई जाएगी। बुक देते हैं जिसका पीडीएफ फॉर्म रहता है, इसी के अंदर एप्लीकेशन में मिलेगा, नोट्स मिलेंगे, वीडियो लेक्चर मिलेंगे, ब्लड टेस्ट वगैरह A to Z डिटेल इसमें आपको मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक है, या सीधा सीधा ये इंडियन मेडिकल लेक्चर डाउनलोड कर लो, इस पे ये कोर्स मिल जाएगा। आप इस नंबर पे व्हाट्सएप पे हाई भेजोगे तो हम आपको लिंक तुरंत आपको भेज देंगे, वहां से भी आप कोर्स खरीद सकते हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस, आपका अपना इंडियन मेडिकल लेक्चर।